अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि सर्दियों की आमद शुरू हो गई। ये देखिए, आज सुबह से ही बहुत ठंडा ठंडा मौसम है। तो आज हमारा लास्ट डे है स्कूल में, सैटरडे है, वीकेंड है। तो आज में बहुत मज़ा आएगा स्कूल में, क्योंकि आज सरों ने ज़्यादा पढ़ाना है और टेस्ट भी होंगे, तो वो भी आज तैयार करने हैं। और आज हमने जाना है मछलियाँ पकड़ने, फिशिंग भी करनी है। आज हम स्कूल से आ गए ना, वो पानी फिशिंग करनी है। तो मेरे दोस्तों के साथ जाऊंगा, तो मैं वीडियो बनाऊंगा आज भी यही। तो देखिए मौसम कितना प्यारा हुआ है, तो बहुत मज़ा आएगा दोस्तों। आज हम बहुत मज़ा करेंगे। सब कुछ आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि आज मैंने क्या क्या किया, आज मेरी क्या क्या एक्टिविटी रही। मज़ा आएगा। अब गोभी के पराठे बन रहे हैं, तो वो भी आपको दिखाने लगा। मज़ेदार लग रहे हैं, तो मामा बड़ी मेहनत से बना रहे हैं। और आज मैंने पूरी रोटी खा ली है, क्योंकि आगे तो मैं आधी खाता हूँ, ज़्यादा भूख नहीं लगती स्कूल के वक्त। तो आज मैं पूरी रोटी खा के जाऊँगा, क्योंकि मेरे मनपसंद गोभी के पराठे बने हैं। दिखाता हूँ आपको, ये देखो। वाह, क्या मज़ा आ रहा है देख के। If I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue. तो देखा आप सबने कितने मज़ेदार पराठे लग रहे हैं। तो मैं यहाँ तो आज पूरा ही खा रहा हूँ। ये देखिए अंदर से, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है देख आके, कितना मज़ा आएगा। और साथ में मिल्क शेक भी होगा, एप्पल शेक मामा। सही है। मैं नाश्ता करने लगा हूँ, और ये देखे मिल्क शेक पहले थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं। बहुत ठीक है। सेब ज्यादा खा लेते, सेब ज्यादा खा लेते। अच्छा, सेब ज्यादा बड़ा ठीक है, ये तो गले से नीचे नहीं जा रहा। तो अब हम आ गए हुए हैं पानी पे। तो ये दिखा भाई यार, आपको दिखा नहीं रहे, नीचे करो। पकड़ रहे हैं, फिशिंग कर रहे हैं। तो अभी थोड़ी देर में हम भी पकड़ेंगे। अभी ना हमारे पास ज़रूरत की चीज़ें पूरी नहीं हैं, तो अभी ज़रूरत की चीज़ें लेने गए हैं। तो अभी लगाएंगे, फिर वो बनाएंगे। तो वो फिर लगा के ना ताज़ा के साथ, तो फिर ये लगाएंगे इसका मछली का। क्या ले आए हैं ये? खा यार, कौन सी है? यार कितने की है? 15 की। बहुत महंगाई हो गई हुई है। यार मेरे व्यूअर्स आपका इंतजार कर रहे थे। वाह जी, क्या भाई, ये मछलियाँ फरो ना बना। लेकिन आगे नहीं फड़ियाँ, वाह कितनी फड़ियाँ, एक जी इन्ना देख के की फड़ी है। अभी हूं के फड़ा दोस्तों। अभी हमें लोडेड टाइम हम आए थे, तो यहाँ तो अभी इतना वक्त हो गया, हमने कुछ पकड़ा ही नहीं है। 1-2 मछली पकड़ी है बस, वो भी छोटी छोटी पकड़ी हैं। तो यहाँ तो अभी इतनी बड़ी नहीं पकड़ी जा सके। तो अभी दोस्त भी बुला रहे हैं, फिर घर जाना ही पड़ेगा। अब चले जाते हैं घर में। आ गया हूँ घर में, अब जा रहा हूँ मैं घर। मुझे तो कोई मज़ा नहीं आया आज पकड़ने का। जब बड़ी होंगी तब पकड़ेंगे। इतना ज़्यादा पानी आया हुआ था, तो लोगों ने जो है ना मोटरें लगा के अपनी फसलों को पानी देना था। वो फसलों को पानी दे के तो अभी पानी इधर ख़त्म कर देने लगे हैं। जब थोड़ा सा रह जाना, फिर उन्होंने कहना कि चलो अभी कम रह गया, अब क्या पानी लगाना है, अब अपनी मोटरें चला के लगा लेंगे। तो कुदरत का पानी जो है ना, वो चुराते हैं मछलियों के लिए जो पानी आता है। हंसला साहब किधर? आज हम चल जल्दी। तो लोगों को शर्म आनी चाहिए कि मछलियाँ भी तो जानदार हैं, इनके लिए भी पानी होना चाहिए ज़्यादा। लेकिन हम तो पकड़ते हैं मछलियाँ, वो तो बस वैसे ही शौक के लिए। तो
खाऊंगा। ओए सोनू, ये देखें कितनी प्यारी है। वो देखो वीडियो बन रही है, वो देखो। मामा जी, उधर तो कोई मछली नहीं थी। तो रात हो चुकी है और अब डिनर का वक्त है। तो हमने सालन बनाया था, आलू अंडे का साथ चावल बनाए। आलू अंडे का सालन मतलब के शोरबे वाले आलू, उसमें उबले हुए अंडे डाले। तो देख सकते हैं आप लोग कितने लग रहे हैं। कितने मज़ेदार हैं। मामा जी मुझे भी जल्दी से डाल दें, मुझे बड़ी भूख लगी हुई है। मछलियाँ तो पकड़ी गई नहीं, रोटी तो पकड़ी जाए ना, चावल। देख सकते हैं आप लोग कितनी प्यारी डिश लग रही है, ये देखिए। वाह।